नक्कल्स क्रैक करने से आर्थराइटिस होने का कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं है। क्या आपको भी लगता है कि नक्कल्स क्रैक करने से आर्थराइटिस हो जाएगा? तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि नक्कल्स क्रैक करने से अपने जॉइंट्स के अंदर प्रेशर्स बदलने और गैस बबल्स बनने से आवाज़ आती है। सिर्फ नक्कल्स क्रैक होने से आर्थराइटिस होने का कोई प्रूवन लिंक नहीं है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि नक्कल क्रैक करते टाइम आपके जॉइंट्स में स्टिफनेस हो रही है और स्वेलिंग आ रही है, तो इसे इग्नोर मत करें, असेसमेंट ज़रूरी है। क्या आप रोज नक्कल्स क्रैक करते हैं और नक्कल्स क्रैक करने से आर्थराइटिस होता है या नहीं? कमेंट में ज़रूर बताएं। फॉलो फॉर मोर फिजियोथेरेपी मिथ एंड फैक्ट्स।